असलकम वेलकम टू माई चैनल सारेदार मंजिल विद अलीशा आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी और क्य जो है वो कढ़ाई की रेसिपी बहुत यमी बनकर तैयार होती है इसकी तैयारी पहले मैं कर ली है इसलिए मैं कढ़ाई में पहले सबसे पहले जो है ऑयल शामिल करूँगी इसको गर्म होने दूँगी इसमें चिकन शामिल करूँगी ध्यान से छीटे ना आए एहतियात से शामिल करिएगा इसमें साथ ही नमक शामिल करूँगी ताकि जो चिकन है वो हमारा कढ़ाई के साथ चिम चिमटेरा जो है नीचे ना लगे अच्छे से ये इसको ये देखें नमक शामिल करने से ये जो है कढ़ाई के साथ नहीं लग रहा हमारा चिकन अच्छे से इसको गोल्डन सा हमने इसको थोड़ा सा कलर देना है इसके बाद हम इसमें बाकी जो है स्पाइसेस ऐड करेंगे अगर आप बस बिल्कुल बाजार जैसी कढ़ाई बनाना चाहते हैं तो इसको जो है पहले गोल्डन सा कलर आने दें उसके बाद इसमें ना स्पाइसेस ऐड करें तो बेहतरीन किस्म की इंशाल्लाह बाजार से आपको बजट फ्रेंडली रेसिपी है बेहतरीन इंजॉय कर सकते हैं वीकेंड पे आप इसको इसमें साथ ही जो है जब इसका कलर हल्का सा ब्राउन हो जाएगा हमारे चिकन का इसमें जो है लहसुन अदरक शामिल कर दोगी इसकी भुनाई करोगी और टमाटर को मैंने छिलका उतार के और इनको काट लिया था ये शामिल कर दिए हैं साथ ही कुछ हरी मिर्चें बेसिक से स्पाइसेस हैं आपको इजीली घर में मिल जाएंगे बहुत ज़्यादा ये स्पाइस इसका जो है ज़्यादा मसाले वगैरह नहीं शामिल करूँगी ज़्यादा स्पाइस लेवल अगर आपको चाहिए तो आप अपनी मर्जी से बैलेंस कर सकते हैं इसको लेकिन बेसिक से स्पाइसेस के साथ इंशाल्लाह बहुत यम्मी बनकर तैयार होगी टमाटर शामिल करने के बाद इसकी जो है मैं अच्छे से बनाई करूँगी टमाटर सॉफ़्ट होने तक अभी मैंने इसमें जो है ढक्कन नहीं लगाया ये ऐसे ही हमारा जो है चिकन कुक हो जाएगा दही शामिल करूँगी उसके पानी में भी ये अच्छे से जो है कुकर हो जाएगा हमारा चिकन आप देख सकते हैं टमाटर जो है हमारे सॉफ्ट होना शुरू हो चुके हैं बेहतरीन किस्म के देख सकते हैं आप टमाटर जो है वो सॉफ्ट हो चुके हैं हमारे इसमें जो है खुश्क धनिया पाउडर शामिल कर दूँगी ये जो है मैदे की गर्मी को दूर करता है बेहतरीन है पाउडर और धनिया का पाउडर आप इसको अपनी जो है खाने में इस्तेमाल करें इन इसमें जो है वो ब्लैक पेपर जो है शामिल करोगी अपने जायके के हिसाब से और इसको भी अच्छे से जो है वो मिक्स इसमें जो है वो ब्लैक पेपर शामिल करने के बाद इसको जो है अच्छे से मिक्स करूँगी मैं स्पाइस के हिसाब से आप पे शामिल कर दीजिएगा हमने क्योंकि हरी मिर्चें भी कटी हुई शामिल की हैं अगर ज़्यादा स्पाइस लेवल तीखा हो जाएगा तो बच्चे वगैरह से ये अवॉइड करते हैं इसमें मैं दही शामिल फेंट के करूँगी इसमें मैंने थोड़ा सा जो है मसाला इसमें दही में शामिल कर दिया ताकि जो दही का टम्परेचर है वो कम हो जाए उससे दही हमारा जो है वो फटता नहीं अच्छी सी ग्रेवी बनती है इसको ये देख सकते हैं आप इसको दही शामिल करने के बाद अच्छे से मिक्स कर दूँगी सिक्स स्पाइसिस के साथ जो है मैं आपको कढ़ाई बनाना सिखा रही हूँ आज ताकि आप जायके के साथ साथ सेहत तो भी साथ साथ तो आपको जो है टेस्ट के कोई कंप्रोमाइज़ ना हो आप लुत्फानदोज हो सकें आप बाहर से जो है महंगी कढ़ाइयाँ वगैरह खाने से आप घर में इन्जॉय करें इनको बजट फ्रेंडली रेसिपी है माशाल्लाह ये देख सकते हैं आप दही का जैसे ही पानी खुश्क है इसका कलर चेक करें आप बेहतरीन किस्म की जी ग्रेवी वाली कढ़ाई जो है हमारी बनकर तैयार हो चुकी है आपकी मर्ज़ी है आप कितनी ग्रेवी चाहते हैं इसमें आप दही थोड़ा सा ज़्यादा शामिल कर लीजिए टमाटर थोड़े से ज़्यादा शामिल कर लीजिएगा बेहतरीन किस्म की शानदार किस्म की जो है हमारी कढ़ाई बनकर तैयार हो चुकी है अब इसको आप चाहे तो कढ़ाई में साइड से क्लीन करके इसको सर्व कर सकते हैं या फिर प्लेट में आपको किसी सर्विंग डिश में इसको सर्व करें ऊपर से मैंने जो है चूनियन कटा हुआ जो है अदरक हरी मिर्चें और धनिया थोड़ा सा शामिल किए आप इसकी लुक चेक करें देख कर ही भूख लग जाए बहुत ही यमी टेस्टी जो है ये हमारी कढ़ाई बनकर तैयार हो चुकी है आप इसको तंदूर के रोटी के साथ नान के साथ इंजॉय करें इन आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा आपको आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताया करें बहुत अच्छा लगता है आपके कमेंट पढ़ के जो है वीडियो को लाइक कर दें चैनल को सब्सक्राइब कर दें अल्लाह हाफिज़